किस पक्षी का दिमाग इंसान से भी तेज होता है? जवाब जानने से पहले इस दुनिया में केवल माँ ही एक रोटी मांगने पर 2 रोटी देती है। आज उस प्यारी माँ के लिए एक लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ये इमोजी ज़रूर भेजें। आपका सही जवाब है कबूतर।